हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। चलो आज अपन बात करते हैं एक अच्छी सूखी खांसी की सिरप के बारे में, जिसका नाम है कोरेक्स डीएक्स। ये फाइजर कंपनी की आती है, जो वर्ल्ड की बेस्ट फार्मा कंपनी है, जो मतलब पूरे ऑल वर्ल्ड में बेस्ट फार्मा कंपनी है। कोरेक्स डीएक्स में मेन जो फॉर्मूला होता है वो डेक्सामेथासोन 10 mg और क्लोराफेनेमाइन 4 mg होता है। कोरेक्स डीएक्स सिरप का उपयोग मुख्यतः सूखी खांसी, कफ सिरप और एलर्जी वाली खांसी के लिए किया जाता है। रही बात इसके रिजल्ट की, तो इसका रिजल्ट 100% रहता है। ये बहुत कारगर सिरप है, बहुत अच्छा काम करती है। ये सिरप आपको मुख्यतः 100 ml और 60 ml में कहीं पे भी आसानी से मिल जाती है। ये आप अपने घर में नॉर्मल खांसी के लिए मतलब रख सकते हैं। इसका डोज 5 ml रहता है, जो दिन में 3 टाइम रहता है, और इसको लेने के बाद ऊपर से पानी नहीं पीना है आपको। ये बहुत अच्छी सिरप है। हमारे चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर ले।